तो गाइस आज हम ये स्टार्टर के में जो आवाज़ आती है जब हम इसे ऑन करते हैं उसमें एक आवाज़ आती है, तो उसको हम रिपेयर करने वाले हैं। तो मैं एक बार आपको चालू करके बताता हूँ कि इसमें किस तरह की आवाज़ आती है। तो यहाँ से देखिए, अभी देख सकते हो किस तरह से वाइब्रेशन का आवाज़ आ रहा है, जो कि नहीं आना चाहिए, जिससे कि आपका स्टार्टर खराब हो सकता है। तो इसमें ऐसा आवाज़ आ रहा है, तो इसलिए हम इसको सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले हमें इसको बाहर निकालना पड़ेगा और फिर हम इसको खोल कर आपको आगे बताते हैं। तो गाइस हमने हमारा स्टार्टर को बाहर निकाल लिया है। यहाँ पे 3 वायर लगते हुए हमने निकाल दिए, जो कि मोटर को जाते हैं। अभी देखिए, इसमें काम बहुत सिंपल है, लेकिन आपको पता नहीं होगा कि कहाँ पे करना होता है एग्जैक्टली। तो देख सकते हो ये जो कॉइल है, पिकअप कॉइल, इसको जो उठा के रखती है इस तरह से, ये जो इस तरह से उठा के रखती है, तो ये इसके ऊपर यहाँ पे स्क्रू लगा है, आप देख सकते हो यहाँ स्क्रू लगा है। तो हमें इसको खोलना पड़ेगा। तो अभी इसे खोलते हैं। सॉरी, स्क्रू ड्राइवर दूसरा लगेगा। कुछ इस तरह से स्क्रू बाहर आ जाएगा और उसके बाद जस्ट आप इसे सिंपली ऊपर की तरफ इस तरह से उठा सकते हो। तो ये कुछ इस तरह से बाहर आ जाएगा। और यहाँ पे देख सकते हो इसके ये कॉन्टैक्ट प्लेट्स है सारे। तो यहाँ पे आप क्लोजली देखोगे तो आपको दिखेगा कि यहाँ कुछ प्लेट्स जली है हर बार ऑन या ऑफ होने की वजह से। तो यही मेन रीज़न रहता है कि ये वाइब्रेशन क्रिएट होती है, क्योंकि जब इसको टच होता है तभी ऑन हो जाता है, लेकिन कुछ देर के गर्म होने के बाद ये ऑफ हो जाता है। एक बार ये गर्म होने के बाद ये ऑन ऑफ होता रहता है, इसलिए वाइब्रेशन क्रिएट होती है। तो इसको हमें सैंड पेपर से घसना होगा। और इसके अलावा यहाँ पे देख सकते हो ये जो यहाँ पे कॉन्टैक्ट पॉइंट्स है, इसके अंदर यहाँ पे भी आप देख सकते हो ये काला काला हो चुका है। तो इसको भी हमें ये पॉइंट्स को घसना पड़ेगा। यहाँ पे भी 4 पॉइंट्स है, तो उनको भी घसना पड़ेगा। तो गाइस ये जो पट्टी हमें क्लीन करनी है, इसको हम यहाँ से निकाल भी सकते हैं बाहर। तो मैं आपको बताता हूँ किस तरह से निकालना है। तो ये स्प्रिंग लोडेड होती है सब, कुछ इस तरह से नीचे की ओर दबती है। तो हम क्या करेंगे, जो मेटल की पट्टी है ये वाली नीचे की, हम इसको इस तरह नीचे खींच लेंगे इस तरह से, और देख सकते हो इतना इजीली बाहर आ गई है। मैं आपको और एक निकाल के बता देता हूँ। ये जो पट्टी है इसको नीचे खींचेंगे और ये लूज हो जाएगा। तो इसको थोड़ा सा क्रॉस करना होता है और ये निकल जाता है इजीली बाहर, कुछ इस तरह से। देख सकते हो ये गर्म होकर इसका कैसा हाल हो चुका है। तो ये हमें साफ़ करना है सैंड पेपर से। तो सैंड पेपर दिखाता हूँ मैं आपको। इस तरह का कोई भी सैंड पेपर यूज़ कर लेना, या 80 नंबर का आप कोई भी यूज़ कर सकते हो। इस तरह से आपको इसे घसना है। तो देख सकते हो अभी ये क्लीन लग रहा है। इसी तरह से आपको ये वाला भी घस लेना है। इसी तरह से बाकी के 2 भी हम कर लेते हैं। तो ये देखिए ये बहुत ज़्यादा ख़राब है, ये वाला आप देख सकते हो। इसको थोड़ा ज़्यादा घसना पड़ेगा। तो मैं आपको घसते के बाद इसको फिर से हम लगा के बताते हैं आपको। तो गाइस देखिए, अभी हमने इसे अच्छी तरह से क्लीन कर लिया है चारों को, और पीछे साइड से भी थोड़ा क्लीन कर लिया है सबको। तो फिर से हम वापस इसमें लगाएंगे। तो लगाना भी बहुत आसान है, जस्ट ये पैड्स को ऊपर साइड रखना है इस तरह से। ये जो देख सकते हो ये प्लेट है इस तरह की, आपको ये ऊपर नीचे होती है। तो इसको जस्ट थोड़ा सा नीचे खींचेंगे और इसके अंदर ये पैड को इस तरह से डाल देंगे और छोड़ देंगे। तो देखिए ये लॉक हो चुका है, आगे पीछे होगा नहीं, जस्ट यहाँ पे इस तरह से फ्लेक्सिबल रहेगा। तो अभी ये डाल दिया, फिर से एक डाल देते हैं इसी तरह से। आप जस्ट सिंपली पुश कर दोगे भी तो ये चला जाएगा इस तरह से। तो देखिए ये चारों हमने वापस में बिठा दिए। अभी इसके बाद तो यहाँ के जो पैड्स थे हमने वो भी क्लीन कर दिए, देख सकते हो। ये वाला पैड ज़्यादा ख़राब हुआ तो इसे अच्छे से घसा है, बाकी ये पैड ठीक थे 3, फिर भी से थोड़ा थोड़ा घस लिया हमने। तो अभी हम इसके ऊपर वापस से ये लगा देते। तो ये कुछ इस तरह से बैठ जाएगा, कुछ यहाँ पे इस तरह से बिठाना पड़ेगा, इस तरह से ओपन हो जाता है। यहाँ पे इसको जस्ट स्लाइड कर देंगे इस तरह से अंदर, देखिए। और यहाँ पे स्क्रू है, इसे वापस लगा देंगे। और याद रहे इसको अच्छे से टाइट करना है। लूज रखोगे तो ये फिर से आवाज़ आना शुरू हो जाएगा। देख सकते हो अभी ये इस तरह से काम कर रहा है।
तो अभी चलिए इसे फिर से वापस लगाते हैं और मैं आपको इसकी टेस्टिंग करके बताता हूँ। तो गाइस अभी हमने इसे फिक्स कर दिया है। अभी इसे ऑन करके देखते हैं कि इसमें आवाज़ कितना आता है या फिर कुछ बढ़ गया है या कम हो चुका है। अभी इसे ऑन करते हैं तो देख सकते हो आवाज़ पहले से कहीं ज़्यादा कम हो चुका है। तो गाइस इसमें जो अभी आवाज़ आ रहा है, थोड़ा आवाज़ जो आ रहा है उसकी वजह मैं आपको बताता हूँ कि किस वजह से आ रहा है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इसे फिर से हमें खोलना पड़ेगा। इसे खोल लेते हैं फिर से वापस, और खोलने के बाद आप देखोगे यहाँ पे ये मेटल का कोर लगा हुआ है। तो इसके अंदर आप देखोगे 1 2 और ये तीन पॉइंट लगे हुए हैं। इस पर जंग लगा हुआ था, तो हमें इसे जंग को साफ़ करना पड़ेगा। तो यहाँ पे भी आप अंदर देख सकते हो 1 2 और ये 3 पॉइंट, ये तीनों पॉइंट के ऊपर जंग लगा हुआ था, तो हमें इसको अभी साफ़ करना पड़ेगा। तो ये इसको साफ़ करने के बाद हम इसे फिर से असेंबल करेंगे और फिर देखते हैं इसमें आवाज़ आता है या नहीं। तो गाइस अभी आपने इसे क्लीन करके फिर से वापस फिक्स कर दिया है। कुछ इस तरह से अभी ये बैठ चुका है। तो अभी इसे हम बंद करते और फिर से एक बार आपके सामने टेस्टिंग करके आपको बता देते हैं। इसे यहाँ पे लगा दिया, ऑन कर दिया और अभी इसे ऑन करते हैं, देखते हैं इसमें आवाज़ अभी आता है या नहीं। तो देखिए इसमें ज़रा भी आवाज़ नहीं आ रहा। तो क्लोजअप करके दिखाइए, तो इसमें ज़रा भी आवाज़ नहीं आ रहा है। तो आपको पता चल गया होगा कि रीज़न क्या था, किस वजह से इसमें आवाज़ आ रहा था। और ये अभी मोटर चालू हो चुकी है हमारी। मैं फिर से आपको बंद करके इसे चालू करके दिखाता हूँ, हो सके तो मैं आपको अंदर का दिखाता हूँ। तो अभी देखिए बंद करके, अभी देखिए इसे ओपन करता हूँ मैं। अभी फिर से इसे ऑन करते, आप यहाँ पे फोकस करिए। तो यहाँ पे देखिए अभी मैं इसे ऑन करता हूँ, यहाँ पे कुछ बटन दबाता हूँ मैं, और देखिए एकदम सॉफ्टली ये ऑन हो चुका है। इसमें कोई भी आवाज़ नहीं है, सुनाई दे रहा होगा आपको। इसी तरह से आप अपने आप इसको घर पे बहुत आसानी से रिपेयर कर सकते हो। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं और दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि आपके लिए मैं ऐसी हेल्पफुल वीडियो लेकर आते रहूँ। तो चलिए मिलते हैं अगले नई वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।